हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम डिस्कस करेंगे जेओआईटी का टाइपिंग टेस्ट का जो पहला पेपर था 14 जुलाई को हुआ है। आई थिंक ये सुबह 10 बजे के आसपास हुआ होगा। तो उसका जो पहला पेपर है हमारे पास आ गया है। तो इसका हम एनालिसिस करते हैं डिटेल में। और इससे पहले बता देता हूँ इसमें स्ट्रोक्स कितने आए थे। ये कुछ सैम्पल पेपर अभी यहाँ पे आ रहा है, तो इसमें स्ट्रोक नहीं दे रखे हैं। जो ओरिजिनल पेपर है उसमें आपको देखने को मिलेंगे 1732 उसमें स्ट्रोक हैं। ठीक है। और वर्ड्स जो हैं वो 346 है। तो ये तो बात होगी वर्ड्स और स्ट्रोक की। ठीक है। अब हम इसका एनालिसिस करते हैं कि इस पेपर में कमीशंस आपसे क्या चाह रहा है। एनालिसिस करिए इस चीज़ को। देखिए इसमें क्या देखने को मिल रहा है। इसमें देखने को मिल रहा है बड़े वर्ड्स। ठीक है। ये कोठारी कमेटी के ऊपर ये रिपोर्ट है। तो इसमें ऐसे भी कमेटीज़ के ऊपर जो रिपोर्ट होती है काफ़ी डिफिकल्ट रहती है। तो देखिए इसमें क्या क्या है। कमेटी होगी आपका, काफ़ी बड़े वर्ड्स हैं। रिक्रूटमेंट है, ये बड़े वर्ड्स आपको देखना। रिकमेंडेड है कितनी बार है। प्रीलिमिनरी है, एग्जामिनेशन है। इसके बाद आपके पास एम्प्लॉयमेंट है। काफ़ी मतलब इसमें देखना गवर्नमेंट है, इंक्रेज्ड है। काफ़ी मतलब कम से कम इसमें देखेंगे आपको 9 या 10 करेक्टर के आपको वर्ड्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। और भी बीच में काफ़ी हैं, जैसे 11 शेड्यूल है, कॉन्स्टिट्यूशंस है, डिसएग्रीगेटेड है। इसके बाद इन्फोर्सिबिलिटी है, अकाउंटेबिलिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। ये हमें काफ़ी कुछ बड़े बड़े वर्ड्स, परफॉर्मेंस है, गवर्नमेंट है। इसके बाद आपका एनजेंडरिंग है, कॉमेडी है, डिफ़िकल्टीज़ है। तो कुछ ऐसे वर्ड्स हैं ना, वो हमें बड़े बड़े वर्ड्स इसमें काफ़ी देखने को मिल रहे हैं। इससे क्या होता है, अगर बड़े वर्ड्स हो तो हमें उसमें ज़्यादा ध्यान देते हैं, पर कम हो तो यहाँ पे बड़े वर्ड्स हो काफ़ी देखने को मिल रहे हैं। इससे क्या होता है कि बार बार आपके सामने बड़े वर्ड आएंगे तो आपको अपनी स्पीड कम करने पड़ेगी। आपको ज़्यादा ध्यान उस चीज़ में देना पड़ेगा कि ताकि गलतियाँ ना हो, अपने गलतियाँ से बचना। क्योंकि यहाँ पे बड़े वर्ड इसलिए लिए हैं ताकि ज़्यादा गलतियाँ हो और स्टूडेंट्स को यहाँ पे बाहर निकाला जाए। तो इसलिए ये चीज़ यहाँ पे की हुई है। तो यहाँ पे जो कमीशन है इस तरह से चीज़ करने चाह रहा है। हमें यहाँ पे न्यूमेरिक यहाँ देखने को नहीं मिले, बट न्यूमेरिक आ जाते हैं, जैसे आपके 30% हो गया, 45% हो गया, इस तरह से। या फिर आपके ईयर्स आ जाते हैं 1947, 2000, 2009, 2020। इस तरह से छोटी छोटी चीज़ें न्यूमेरिक भी आ जाते हैं। आई थिंक अगले आने वाले पेपरों में हमें ये भी देखने को मिलेंगे। तो गाइज़ ये था पूरा पहला पेपर। तो आप प्लीज़ थोड़ा सा बड़े वर्ड्स के ऊपर काफ़ी ध्यान दीजिएगा इसमें, क्योंकि इसमें यही करना चाह रहा है कि बड़े वर्ड्स डाल के स्टूडेंट से ज़्यादा गलतियाँ करवाई जाए, और उसकी जो बड़े वर्ड्स के साथ ही उसकी नेचुरली स्पीड जो है कम हो जाती है। ठीक है। तो ये था पूरा एक एनालिसिस पहले पेपर का। जैसे ही अगले पेपर आते हैं देखते हैं उसमें क्या नई चीज़ देखने को हमें मिलेगी। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और इसके साथ में जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वहाँ से आप ले लें पीडीएफ। हिमाचल_ज्ञान टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे पीडीएफ मैंने डाल दी है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।